सॉलिटरी रीपर। ये फेमस पोयम विलियम वर्ड्सवर्थ ने लिखी हुई है। 1802 में इसको लिखा और 1807 में इसको पब्लिश कराया। तो ज़्यादा टाइम न वेस्ट करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज की पोयम सॉलिटरी रीपर। Behold her single in the field, yon solitary highland lass. Behold her, इसका मतलब है देखो। देखो, स्कॉटलैंड के पहाड़ी क्षेत्र में रहने वाली एक लड़की हाईलैंड लॉस को जो पूरे खेत में अकेली सॉलिटरी है। सॉलिटरी मतलब अकेली। हाईलैंड लॉस स्कॉटलैंड का एक एरिया है। तो पहला लाइन क्लियर हो गया। Behold her single in the field, yon solitary highland lass, reaping and singing by herself, stop here or gently pass. वह लड़की खुद ही फसल को काट भी रही है और इकट्ठा भी कर रही है। वहीं साथ साथ वह गाना भी गा रही है। एंड सिंगिंग बाय हरसेल्फ, स्टॉप हियर मतलब रुक जाओ और उसे सुनो। आर जेंटली पास, नहीं तो शांतिपूर्ण, जेंटली मतलब शांतिपूर्ण, यहां से निकल जाओ। एलोन सी कट्स एंड पाइंट्स द ग्रैन, वह अकेली, एलोन मतलब अकेली, अकेली ही अनाज या फसल को काटती है। कट्स मतलब काटना, ग्रैन मतलब अनाज या फसल, और उसे बांधती है। बाइंड्स, बाइंड्स मतलब बांधना। एंड सिंग्स ए मेलंकली स्ट्रेन, साथ ही वह एक उदासी भरा तनाव से युक्त, मेलंकली स्ट्रेन मतलब उदासी भरा तनाव से युक्त गीत भी गा रही है। फिर से देखते हैं इसको। एलोन सी कट्स एंड बाइंड्स द ग्रैन एंड सिंग्स ए मेलंकली स्ट्रेन, वह अकेली अनाज फसल को काटती है और उसे बांधती है, साथ ही वह एक उदासी भरा तनाव से युक्त गीत भी गा रही है। ओ लिसन फॉर द वेल प्रोफाउंड इज ओवरफ्लोइंग विद द साउंड, सुनो, वह गहरी घाटी, वेल प्रोफाउंड मतलब गहरी घाटी, भी उसके गीत के लयात्मकता के साथ बहकर निकल रहा है। ओवरफ्लोइंग मतलब बहकर के निकलना, ऊपर से निकलना। ओ लिसन फॉर द वेल प्रोफाउंड इज ओवरफ्लोइंग विद द साउंड, सुनो, वह गहरी घाटी भी उसके गीत के लयात्मकता के साथ बहकर निकल रहा है। नो नाइटिंगेल डिड एवर चॉन्ट more welcome notes to weary bands of travelers in some shady haunt among Arabian sands. No nightingale, नाइटिंगेल एक पक्षी है जिसे बुलबुल बोलते हैं। किसी बुलबुल पक्षी ने ऐसा स्वागत गीत कभी भी किसी थके हारे, वेरी, वेरी मतलब थके हारा हुआ, लोगों की समूह के लिए नहीं गाया था। नो नाइटिंगेल डिड एवर चॉन्ट मतलब गाना, मोर वेलकम नोट्स टू वेरी बैंड्स, वेरी बैंड्स मतलब थके हुए, और ट्रेवलर्स इन सम सैडी हॉन्ट्स एमंग अरेबियन सैंड्स, वह इसलिए क्योंकि वह अरब देशों के रेतों, अरेबियन सैंड्स मतलब अरब देशों के रेतों के बीच आराम करते थे। आगे देखते हैं। ए वॉइस सो थ्रिलिंग नेवर वाज हियर्ड, ऐसी रोमांचक, थ्रिलिंग मतलब रोमांचक, वॉइस मतलब आवाज, ऐसी रोमांचक आवाज में इन स्प्रिंग टाइम फ्रॉम द कुकू बर्ड, में कभी भी बसंत, स्प्रिंग के दिनों में, स्प्रिंग मतलब बसंत के दिनों में कोयल, कुकू बर्ड मतलब कोयल, एक पक्षी है, ने भी नहीं गाया था। ब्रेकिंग द साइलेंस ऑफ द सीज, जिससे द्वीपों के पास की समुद्र की चुप्पी अर्थात साइलेंस, एमंग द फार्देस्ट हेब्रिडाइज मीन्स उसकी जो शांति को भंग हो सके। हाइब्राइड्स एक जो है द्वीप है। विल नो वन टेल मी व्हाट शी सिंग्स, क्या कोई मुझे बताएगा कि वह क्या गा रही है। परहैप्स द प्लेंटिव नंबर्स फ्लो फॉर ओल्ड, शायद वह बीते हुए, ओल्ड मतलब बीता हुआ या कि पुराना,
प्लेंटिव, प्लेंटिव मतलब दर्दनाक। Perhaps the plaintive numbers flow for old, unhappy for off things and battles long ago. Battles मतलब लड़ाई, दुखांत अनहैप्पी, अनहैप्पी मतलब दुखांत, घटनाओं को याद करके एक उदासी भरा गीत गा रही है। शायद वह बीते हुए दर्दनाक लड़ाई, दुखांत घटनाओं को याद करके एक उदासी भरा गीत गा रही है। और इज इट सम मोर हम्बली, या तो वह विनम्रता, हम्बल मतलब विनम्रता, भरा गीत गा रही है। फैमिलियर मैटर्स ऑफ टुडे, हर दिन की कहानी होती है। सम नेचुरल सोरोज, लॉस और पेन, जिसे आम आदमी हर रोज सहता हो। दैट हैज बीन एंड मे बी अगेन, वही दुख, सोरो मतलब दुख, वही दुख, वही त्रासदी, वही पीड़ा और वही हानि के विषय वाला गीत जो आए दिन लोग सहते हैं। दैट हैज बीन एंड मे बी अगेन, वही गीत जो आए दिन लोग सहते हैं, जिसे आम आदमी हर रोज सहता हो। वही दुख, वही त्रासदी, वही पीड़ा और वही हानि के विषय वाला गीत जो आए दिन लोग सहते हैं। वॉट एवर द थीम द मैडन सैंग, चाहे जो भी वह गीत गा रही हो। मैडन से मतलब यहां पर है वही युवती के बारे में बात कर रहे हैं। As if her song could have no ending, उसे सुनकर ऐसा प्रतीत होता है मानो वह गीत कभी खत्म ही नहीं होगा। I saw her singing at her work, मैंने उसे काम करते वक्त गाते हुए सुना। And over the sickle bending, जब वह दराती, सिकल, सिकल एक प्रकार का एक इंस्ट्रूमेंट है जो फसल को काटने में काम आता है। एंड ओवर द सिकल बेंडिंग, जब वह दराती को लेकर फसल काटने हेतु झुकी हुई थी। आई लिसेंड मोशनलेस एंड स्टिल, मैं चुपचाप, स्तब्ध, मोशनलेस मतलब एकदम से शांत, स्तब्ध और शांत होकर वह गाना सुनता रहा। एंड एज आई माउंटेड अप द हिल, और जैसे ही मैं पहाड़ पर चढ़ने लगा, द म्यूजिक इन माई हार्ट आई बोर, मैंने उसे द्वारा गाए हुए गाने को अपने दिल हृदय में बसा लिया। द म्यूजिक इन माई हार्ट आई बोर, मैंने उसके द्वारा गाए हुए गाने को अपने दिल में बसा लिया। लॉन्ग आफ्टर इट वॉज हियर्ड नो मोर, आज भी मैंने उस लड़की द्वारा गाए हुए गीत को मन में बसाया हुआ है। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। ये बहुत ही शानदार रोमांटिक पोयम है, नेचर पर बेस्ड है, तो आपको समझ में आया होगा। थैंक यू।